अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं फराद और आप देख रहे हैं अपना चैनल RF की व्लॉग्स। उम्मीद करता हूं कि सब दोस्त खैर और आफियत से होंगे। तो दोस्तों इस वक्त आज़ाद कश्मीर में सुबह सुबह का टाइम है और मौसम बहुत प्यारा है क्योंकि रात को बारिश हुई है और इस वक्त भी बादल हैं। सुबह का टाइम है तो मैंने सोचा क्यों ना आप दोस्तों के साथ एक वीडियो बना के शेयर की जाए। तो इस वक्त मैं मौजूद हूँ रट्टा के मकाम पर और आगे आपको छतरों का भी विज़िट करवाया जाएगा और रास्ते में जो जो जगह आई उसका भी आपको विज़िट करवाया जाएगा। तो चलिए चलते हैं वीडियो की जाने।